अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम डिस्कस करेंगे हमारी इस वीडियो में कि कैसे हम जो यूनिवर्सल बोर्ड होता है एलसीडी का उसको कैसे हम रिपेयर कर सकते हैं इन द केस ऑफ नो साउंड। आप साउंड आईसी की तरफ जैसे ही देखेंगे मल्टीमीटर से आप उसकी रीडिंग चेक करें कि कितने वोल्टेज प्रेजेंट हैं। जैसा कि यहाँ पर नंबर वाइज दिखाया गया है, आपको 7 और 8 को डायरेक्ट करना होगा, फिर इंशाल्लाह चल जाएगा।